अरे इन कब्रों में से कैसी आवाज आ रही है? भाईजान, आपको इन कब्रों में से आवाज आ रही है? अबे चल जा पागल, मुझे फातिया पढ़ने दे। ए रुक, ये क्या लगा रखा है तूने? कब्रों में से आवाज आ रही है। आपको नहीं पता? कुछ कब्रों में से आवाज आ रही है। कुछ कब्रों में से आवाज आ रही है। हाँ, मैं सुनता हूँ। अब तुम सबका कुछ नहीं होगा। कुछ नहीं होगा। कुछ मुर्दे कह रहे हैं अल्लाह हमें एक मौका और दे, हम तेरे आगे सजदा करेंगे। कुछ मुर्दे कह रहे हैं अल्लाह हमें एक मौका और दे, हम तेरी कभी नाफरमानी नहीं करेंगे। और मुर्दे कह रहे हैं अल्लाह एक मौका और दे, अब हम तेरे सारे रोजे रखेंगे और खराज ज़कात भी देंगे। अब तुम सबका कुछ नहीं होगा क्योंकि तुम सब लोग मर चुका। अभी भी वक्त अल्लाह से तौबा कर लो क्योंकि मरने वाला कभी वापस नहीं आता। अल्लाह हम सबको कब्र के अजाब से बचाए। वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिखना।